सब्सक्राइब करें आरके सर्विस सेंटर चैनल को और दबाइए बेल आइकन का बटन अपकमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, वेलकम माय यूट्यूब चैनल आरके सर्विस सेंटर में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड, जो आज की वीडियो है कि चैन सेट खराब क्यों होते हैं। फ्रेंड, आप अपनी गाड़ी में चैन सेट पड़वाते होंगे हमेशा 15,000 20,000 किलोमीटर के पास या 30,000 किलोमीटर के पास पड़वाते होंगे आप अपनी गाड़ी का चैन सेट। तो आज की वीडियो है जो चैन सेट खराब क्यों होते हैं। फ्रेंड देखिए, फ्रेंड आप अपनी गाड़ी पे अगर आपकी गाड़ी की कैपेसिटी है 1 क्विंटल 50 किलो या फिर 2 क्विंटल के आसपास, वाला आप रखते हो उस पर 3 क्विंटल वजन, तो फिर गाड़ी का जो लोड पड़ता है, यानी जो इंजन पे लोड जो पड़ता ही पड़ता है, प्लस सबसे ज़्यादा जो चैन वाली जो गाड़ी होती है उनकी चैन पे ही फर्क पड़ता है। तो फ्रेंड, उन गाड़ियों का चैन सेट जल्दी खराब होता है जो गाड़ी लोड पे चलती हैं, यानी उन गाड़ियों की कैपेसिटी से ज़्यादा वजन रखते हैं, तो फर्क चैन पे पड़ता है क्योंकि चैन खिंच जाती है। ये होता है कि जब लोड पड़ता है गाड़ी पे, लोड की कैपेसिटी से ज़्यादा लोड पड़ता है तो चैन सेट पे फर्क पड़ता है। तो फ्रेंड, जिन गाड़ी पे लोड ज़्यादा पड़ता है उन गाड़ियों के चैन सेट अधिकतर ख़राब जल्दी होते हैं। और दूसरी बात ये कि आपकी गाड़ी अगर चैन टाइट होना, अपनी गाड़ी की चैन टाइट अच्छी तरीके से कराएं जो कंपनी ने बता रखा है, और ये हर गाड़ी पे होता है। वैसे 25 mm फ्री प्ले होनी चाहिए उसमें। जो 25 mm ये होती है, ये प्ले होती है फ्री प्ले। जब भी आप अपनी गाड़ी की चैन टाइट कराएं तो इसमें मैक्सिमम 25 mm फ्री प्ले होनी चाहिए, और इसमें 90 नंबर ऑयल डालें आप अच्छी तरीके से। जो गेयर ऑयल होता है, जो डीजल इंजन का गेयर ऑयल होता है, जो भारी ऑयल होता है, तो वो बढ़िया बेस्ट ऑयल होता है चैन के लिए 90 नंबर, क्योंकि उसमें लुब्रिकेंट ज़्यादा होता है और चैन के लिए लुब्रिकेंट वेस्ट होता है। और चैन टाइट करने का तरीका यह है फ्रेंड कि आप कंपनी से ही निशान आते हैं हर गाड़ी में। ये चैन रजिस्टर हो गया, इसमें भी एक कट होता है, और बाकी ये जो सिंगम हो गया, सिंगम में कट होते हैं। ये हीरो होंडा की बाइक है, इसमें 6 कट हैं, देख रहे हो आप। एक कट ये है, 1 कट 2 कट 3 4 5 6 कट, ठीक है ना फ्रेंड। और इसमें जो कट है, इसमें कट ये है, ये जो देख रहे हो आप, ये चैन रजिस्टर में कट है फ्रेंड। ये जो चैन टाइट करने का जो हिसाब है फ्रेंड, तो ये आपको बराबर ही करना पड़ेगा। दोनों तरफ सेम होता है, सेम एडजस्टर होता है, सेम निशान होते हैं। तो फ्रेंड, अगर इधर भी 4 से थोड़े से कम है तो उधर भी 4 कट पे ही हो पली तरफ, ठीक है ना फ्रेंड। ये चैन टाइट करने का बेस्ट तरीका है। इधर जो निशान है, निशान आप बिल्कुल करेक्ट हो निशान, और यहाँ पर मैक्सिमम 25 mm फ्री प्ले हो। तो फ्रेंड, चैन अगर प्रॉपर सेट रहेगी तो चैन सेट की लाइफ अच्छी रहती है। और हमेशा आप चैन पे लूप करते रहें, हफ्ते 2 हफ्ते में 90 नंबर ऑयल डालते रहें, तो उसमें चैन सेट का मेंटेन सही रहता है। तो फ्रेंड, ऐसे में चैन सेट ख़राब नहीं होते हैं। और जो मैंने जो आपको बात बताई थी चैन सेट ख़राब जो होते हैं, तो वो वही दिक्कत है कि आप इसकी लोड की कैपेसिटी से ज़्यादा वजन रखते हो तब जाके ख़राब होती है चैन सेट। और अगर आप चैन टाइट नहीं कराते हो तब जाके ख़राब होती है चैन सेट। तो फ्रेंड, आप हमेशा अपनी गाड़ी का चैन टाइम पे ही टाइट करवाएं, और लोड मैक्सिमम अपनी गाड़ी की कैपेसिटी देख के रखें लोड, क्योंकि अधिकतर चैन सेट यूं ही ख़राब होते हैं बस, और कोई भी कारण नहीं होता है। बस अगर आप मेंटेन करते हो, अच्छे साफ़ सफाई करते हो तो चैन सेट की, तो चैन की लाइफ अच्छी रहती है। हमेशा सर्विस में ध्यान रखें आप, सर्विस में अच्छे से इनकी चैन स्पॉकेट को, यहाँ पर इस जगह धूल बहुत होती है, क्योंकि ये स्पॉकेट कवर होता है, जितनी भी चैन की मट्टी सट्टी होती है वो यहाँ पर स्टॉक जमा होती रहती है। तो हमेशा यहाँ पे जब भी आप अपनी गाड़ी की सर्विस कराएं तो यहाँ पर इसको अच्छे से कवर को खुलवाएं और अच्छे से सफाई कर लीजिए। यहाँ से कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। उससे जो होता है वो सारा जो चैन कवर पे जो कचरा डस्ट जमा होता है, यहाँ पे चैन कवर का जो कचरा यहाँ पे जमा होता है, यानी स्पॉकेट कवर में, तो उसको साफ होने के कारण फिर चैन पे नहीं जाता डस्ट। तो इसलिए चैन की लाइफ सेफ रहती है, बढ़िया रहती है। और चैन टाइट करें अच्छे से, और चैन पे 90 नंबर ऑयल डालें, तो फ्रेंड चैन की लाइफ बनी रहेगी। और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।